हेलो दोस्तों, आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं क्लिक्स की एक गैस टॉर्च की। ये एक रिफिलेबल टाइप गैस टॉर्च है। इसके साथ ही ये सिलेंडर आता है जो कि एक बढ़िया क्वालिटी में है। यहाँ से इसको रिफ़िल कर सकते हैं, ये देख सकते हैं आप। एंड ये इस टाइप की पैकेजिंग में कुछ आता है। ये वाली टॉर्च है गैस टॉर्च, देसी भाषा में इसे बत्ती बोलते हैं। ये आप कुछ फीचर एंड स्पेसिफिकेशन देख सकते हैं। ये हमारे पास जो सिलेंडर है वो 200 ग्राम का है। इससे बड़े भी सिलेंडर आते हैं और एक बड़ा सिलेंडर आप एक्सटर्नल भी लगा सकते हैं, लेकिन वो पोर्टेबिलिटी ख़त्म हो जाती है, इसलिए मैंने छोटा परचेज़ किया। तो चलिए बॉक्स ओपन करते हैं। ये मैंने अलग से परचेज़ किया है। ये रिफ़िल करने के लिए एक नोज़ल आती है जो इस साइड है, ये सिलेंडर के इस साइड में इंसर्ट हो जाएगी। एंड ये वाली साइड जो बड़ा सिलेंडर घर पे जो एलपीजी का होता है उसके ऊपर रख के इसको रिफ़िल कर सकते हैं। ये इसका एक डिफ्लेक्टर है जो स्टेनलेस स्टील का है। ये क्लिक्स ब्रांड है, क्लिक्स ब्रांड की गैस टॉर्च है। बहुत ही शानदार एंड बढ़िया गैस टॉर्च है। मैं इसको यूज़ कर चुका हूँ, इसलिए काली हो चुकी है। देखिए आप फ्रंट से देख सकते हैं। एंड ये इसका मेन हिस्सा है टॉर्च का। इसको आप किधर मर्जी मूव कर सकते हैं, ऊपर नीचे। चलिए मैं इसको इंस्टॉल करके दिखा देता हूँ आपको। ये लग चुका है इसमें। बॉक्स को कर देते हैं अपनी साइड में। और ये हमारा सिलेंडर है। इसको इसमें इंसर्ट करते हैं। इसमें चूड़ी बनी हुई है जैसे देख सकते हैं, सेम इसी के टाइप इसी में। इसको ऊपर रख के और ये अटैचमेंट इसलिए है ताकि फ्लेम आगे फ्लो ज़्यादा ना हो। ये देख सकते हैं कुछ इस टाइप में ये तैयार हो जाती है। ये एक गैस टॉर्च है, कंप्लीट सेट इस टाइप में मिलेगा। और ये आपको एक्सटर्नली बाहर से ख़रीदना पड़ेगा किसी भी गैस स्टोव की या शॉप से रिफ़िल करने के लिए। तो चलिए हम इसको ऑन करके दिखाते हैं आपको। ये देख सकते हैं फ्लेम जगा दी। जैसे ही अब ऑन हो चुकी है, आपको फ्लेम दिखाई दे रही है।
ये एसी की पाइपों को वेल्ड करने के लिए काम आती है, जैसे टॉर्च। तो मैंने ये स्वेजिंग टूल से इसका मुंह बना लिया एंड दूसरी साइड में ये है, ये क्वार्टर की पाइप है। इसको हम हीट करेंगे, जॉइंट करने के लिए काम आती है, देख सकते हैं आप। ये आपका जॉइंट रेडी हो चुका है। बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आप देख सकते हैं, बहुत ही शानदार चीज़ है। ये थोड़ा हीट ज़्यादा है इसमें, तो इसको भी आप जैसे डिसमेंटल करना है, बॉक्स के अंदर पहले ना रखें, थोड़ी देर इसको ठंडा होने दें, इसको भी ठंडा होने दें, एंड जो इक्विपमेंट आपने वेल्ड किया है इसको भी 5-7 मिनट ठंडा होने दें। पानी से किसी भी चीज़ को ठंडा ना करने दें, क्योंकि पानी से जो भी मटेरियल आप यूज़ करते हो गर्म किया वो ब्रिटल हो जाता है, जिसके कारण वो जल्दी टूट सकता है, फ्लेक्सिबिलिटी ख़त्म हो जाती है उसके अंदर। सो कमेंट में ज़रूर बताइए आपको कैसे लगी ये टॉर्च। और एंड इसका प्राइस आप देख सकते हैं, प्रिंटेड 1899 रुपये है, लेकिन आपको ये 1000-1200 रुपये में ऑफलाइन मार्केट में आराम से मिल जाएगी। और इसको रिफ़िल का भी अब मैं दिखा देता हूँ आपको क्या सिस्टम है। ये रिफ़िल की नॉब है, एंड जैसे हम इसके अंदर इसको टाइट करते हैं तो ये देख सकते हैं आप, तो ये सिस्टम है इसमें। सो कमेंट में ज़रूर बताइए आपको कैसी लगी टॉर्च। थैंक यू।